देखो गाइस, आज मैं जा रहा हूँ सुपर कार के शोरूम में, जो कि इस शहर में नया खुला है। और वहाँ पर मैं कोशिश करूंगा कि इस खटारा को बेचकर कोई नई सुपर कार ले लूं, क्योंकि ये डीजल के साथ साथ मेरा खून भी पीना शुरू कर दी है, इसलिए आज इसे बेच कर रहूंगा। शोरूम पहुँच भी गए, लेकिन यहाँ पर कोई दिख तो नहीं रहा है, लेकिन कार तो मस्त मस्त है। अरे भाई साहब बोलो, क्या काम है तुम्हें? इसके बाद मैं उनसे बात करता हूँ कि इसका बड़ा को तुम ले लो और इसके बदले में मेरे को कोई सुपर कार दे दो। और हाँ तुम लोग, मैं काफी देर से तुम्हें देख रहा हूँ, अभी तक तुमने लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अपने प्यारे प्यारे हाथों से कर दो यार सब्सक्राइब। इसके बाद उस आदमी ने एक मेरे को आइडिया बताया कि अगर तुमने कहीं से गोल्डन कलर की रॉल्स रॉयल यहाँ पर ले आओगे तो मैं तुम्हें इनमें से कोई एक सुपर कार दे दूंगा। जिसके बाद मैं कहीं से रॉल्स रॉयल चापने के लिए चल पड़ता हूँ, तभी मेरे को एक घर पे मिल जाती है। और जैसे ही मैं उसको चुराने के लिए आगे बढ़ता हूँ, तभी उसके आदमी लोग मेरे पीछे आ जाते हैं और मैं उन्हें अपनी कैलाश निकाह से उड़ाकर उस गाड़ी को लेकर भाग जाता हूँ। फिर मैं सोचता हूँ कि सुपर कार से अच्छा तो यही है, क्यों ना मैं यही रख लूं। तो तुम लोग क्या बोलते हो, कमेंट करके बताओ। बाय।